हेलो गाइस, जो ये बिहार से एक्टिवा BS6 न्यू मॉडल जो शोरूम से आया है, जो सेंसर वाली है। भाई चाबी ऑन करो भाई, सेल्फ लो भाई। स्टार्ट नहीं हो रही है, जो ऑर्डर होके आई है। सेंसर वाली चाबी ये देख लो, जो हम लोग कोशिश कर रहे हैं इसको ठीक होने के लिए। आगे चल के आप लोग को दिखाऊंगा कैसे ठीक हुआ है।